अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? दिल में नजीबुल्लाह मोहम्मद सलीम एंड यू आर वाचिंग टेक एंड टीचर। आज हम बात करने वाले बोया M1 माइक के बारे में, जो कि एक बहुत ही ज़बरदस्त वॉइस रिकॉर्डिंग का माइक है। तो दोस्तों, ये बड़े बड़े यूट्यूबर्स, टेक्निकल गुरुजी, मनोज देव और बहुत सारे टीन यूट्यूबर्स इसको यूज़ करते हैं। आज हम इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग। ये माइक क्यों इतना खूबसूरत है, क्यों इसको लोग इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्यों इसको इतना यूज़ करते हैं? क्योंकि इसकी ज़बरदस्त बात ही यही है कि ये यानी कि बहुत दूर से आवाज़ कैच कर लेता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त माइक है। आज हम इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग और इसकी मैं आपको वॉइस क्वालिटी भी बताऊंगा। तो आज जितनी भी मेरी वीडियोज़ आएगी वो सब इससे आएगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है लावियर माइक, बोया M1 का माइक आप देख सकते हैं। और इसके आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, आज जितनी भी मेरी वीडियोज़ है वो आपको यहीं पे मिलेगी इस माइक के थ्रू से। तो करते हैं इसको अनबॉक्सिंग का तरीका यही है कि इसको सबसे पहले ओपन करते हैं। ओपन यहाँ से मैं करता हूँ। जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ तो हमें सबसे पहले खूबसूरत सा पाउच मिलता है यहाँ पे देखने को, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स, यानी कि इसको इस्तेमाल करने का तरीका, मैनुअल, ऑटोमेटिक, जिस तरह आपको इस्तेमाल करना है वो यहाँ पे देखते हैं। सब हटा देते हैं और यहाँ पे इसको बॉक्स को भी हटा देते हैं। और यहाँ पे देखते हैं माइक को अपना, ये देखिए बहुत खूबसूरत सा पाउच, लेदर का पाउच, यहाँ पे लिखा भी है बोया। और इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा आपका माइक। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका माइक है और बहुत ही ज़बरदस्त वायर की क्वालिटी है ये पिन। और यहाँ पे ये इसके अडेप्टर अगर आपको कैमरे पे लगाना है, और ये वायर देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त वायर है, बहुत लंबी वायर है, ये काफ़ी लंबी वायर है। आप वाइंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और यानी कि आप वाइंस के अंदर, यानी कि पीछे से शॉट लेते हैं बंदे, तो वहाँ से आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। वॉइस क्वालिटी आपकी बिल्कुल ज़बरदस्त आती है। दोस्तों, ये रहा इसका पिन और इसका ये अडेप्टर, इसके अंदर सेल लगता है। और अगर आपको चेंज करना है कैमरे पर तो कैमरे का ऑप्शन लगाना है। अगर आपको यानी कि स्मार्टफोन पे रखना है, स्मार्टफोन पे भी रख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, एग्जैक्टली यही पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसके अंदर एक बेसिकली एक सेल लगता है, जो कि मैंने पहले से ही लगा लिया है। और मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि इसके अंदर सेल लगता कहाँ पे है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप चेंजिंग कर सकते हैं। सेल आपको ओपन करना है। इसको बेसिकली जब ये ओपन हो जाए तो इसके अंदर यहीं पे डायरेक्टली सेल लगता है। तो ये सेल 5-6 मिनट में चल जाता है। ख़राब हो जाए तो आपको इसको चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे इसके साथ कुछ और चीज़ें हैं। तो चलो इसको हम खोलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नहीं क्या है, यहाँ पे सबसे पहले एक फ़िल्टर मिलता है हमें, जिसको यानी कि हवा को रोकता है। ये फ़िल्टर माइक पे लगाना पड़ता है इसको। तो फिर इसको भी हम लगाएंगे। और सेकेंडली आपके पास माइक का एक पिन मिलता है, जो आप यानी कि कॉलर के साथ अटैच करके लगा सकते हो। और ये देखिए माइक ही मैंने इसको उठाया। इसको लगाने का तरीका ये है, इसको जहाँ पे लगाना होता है इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये लग जाएगा। और यहाँ पे ये हमारे पास लाउड स्पीकर के लिए चीज़ होता है, तो इसको भी हम हटा देते हैं। इसको कोई काम नहीं है हमारे पास। तो दोस्तों, ये कुछ चीज़ें थी बोया M1 माइक की। तो अभी मैं आपको इसकी क्वालिटी भी बताता हूँ, इसकी क्वालिटी किस तरह है। तो बेसिकली मेरी हर वीडियो इसके ऊपर आएगी। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, वो दिखाता हूँ मैं आपको इसकी वॉइस क्वालिटी दिखाता हूँ इस माइक की। ये जो अभी मैं बात कर रही हूँ, मैं माइक से नहीं कर रहा, तो कैमरा का खुद का माइक है, वहाँ से आपको आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों, ये रहा मेरे पास पिन और ये रहा मेरे पास इसके अडेप्टर। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये स्मार्टफोन पर तो ये काम नहीं करेगा। आपको सबसे पहले इसको कैमरे पर चेंज करना है। कैमरे पर चेंज करने के बाद अभी देखिए मेरी वॉइस क्वालिटी किस तरह है। और इसको लगाने के बाद, इस पिन को लगाने के बाद मेरी वॉइस क्वालिटी किस तरह आती है वो आपको खुद पता चल जाएगा। तभी मैं ये लगाता हूँ आपके सामने। तो ये मैंने पिन लगा लिया है और अभी आप वॉइस क्वालिटी की यानी कि क्वालिटी खुद देख सकते हो कि मेरी वॉइस कैसी थी और अभी कैसे है। तो दोस्तों, ये माइक आप ख़रीद सकते हैं, ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन शॉपिंग से आजकल भरोसा ख़त्म हो चुका है हमारा। तो आई थिंक ऑनलाइन नहीं ख़रीदना चाहिए। रीगल चौक से आपको आदम सन से मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपये का। अगर आप इसको ऑनलाइन मंगवाएंगे तो ये 1800 2000 से कम का नहीं है। और यानी कि आपको भरोसा नहीं हो सकता, यानी कि वो आपको कैसे भी माइक दे दे। यानी कि इसके अंदर बहुत सारी कॉपीज़ भी आती है। इसकी फ़र्स्ट कॉपी योगा, तो उस नाम से भी सर सपोज़ वो लोग भेज देते तो फिर आप तो गए और आपके पैसे भी ज़ाया हो गए, टाइम भी ज़ाया हो गया। तो करना क्या है, 50-100 का पेट्रोल ज़ाया करना है, रीगल चौक जाना है सदर पे। और एक बहुत ही मशहूर दुकान है आदम सन्स, होल सेल पे वो सारी चीज़ें देते हैं आपके। वहाँ से कैमरा स्टैंड में सब मिल सकते हैं। तो ये माइक भी आपको वहाँ से मिल सकता है। तो ये मैंने यहाँ पे भी लिया है। तो आदम सन्स की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इस तरह आप ये माइक यूज़ कर सकते हैं अपनी वॉइस के अंदर। अगर आप एक यूट्यूबर है, टीनी है, बी के जो भी है, आप ये माइक इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया वॉइस क्वालिटी है इसकी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।